गाइस मैं अब आपको दिखाता हूँ जुगाड़, देसी जुगाड़। ऊपर देखो झरना बहता हुआ आ रहा है, इसका उपयोग कैसे किया जाए, इसको यूज़ कैसे करें, तो वो अब देखो दिखाता हूँ मैं। ये देखो ये आया यहाँ से और ये देखिए आप आ रहे हैं, आपको पानी पीना है या कुछ भी करना है तो यहाँ देखिए जुगाड़ तैयार है। मस्त पानी आ रहा है पाइप की तरह, बॉटल से जुगाड़। और ये जुगाड़ की हेल्प से चमचमा उठी है ये गाड़ी, जो आप देख सकते हो वहाँ से आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है। और इस तरीके से ये गाड़ी हो चुकी है बिल्कुल टन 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 तारा, चलती है क्या जयपुरियारा।